इन हम उसको रास्ता देते हुए बनेंगे चलेंगे हमारी अपनी वजह से किसी को तकलीफ नहीं होगी इसका हम खास ख्याल रखेंगे और जिस तरह हम जा रहे हैं वहाँ जाने के बाद भी सब्र का कायम रखें वहाँ जाने के बाद भी किसी का भाषण चल रहा है किसी की बात हो रही तो हमको भी की ज़रूरत नहीं भाषण का जवाब देने की जरूरत नहीं लिहाजा हम सब एक हैं ये हमारे हिंदुस्तान की भारत की तहजीब है हम हिंदू मुस्लिम सब भाईचारे के साथ रह रहे हैं रहें और रहेंगे इसी का सबूत पेश करने के लिए हम जा रहे हैं रही इस मामले में किसी की तरफ से कोई ऐसा घनौना वाकई पेश आता है तो उसकी मजम्मत करनी भी जरूरी है और शासन को बताना भी जरूरी है कि इसके खाती यानी कसुरवार जो हैं उनको सजा मुकम्मल दी जाए और मुकम्मल तहकीक करके उनको सज़ा का मुस्तक बनाया जाए ताकि आइंदा से ऐसी किसी किस्म की कोई घटना यहाँ पर न घड़े हमारे महाराष्ट्र में पहली मरतबा ऐसा वाक़ पेश आया है कि जिसमें मस्जिद का नुकसान पहुँचाया गया और एक मुकम्मल बस्ती का नुकसान पहुँचाया गया है जहाँ और अतिक्रमण के नाम से जाना जाता है आप तमाम भाइयों के जहन में ये बात आनी चाहिए कि अतिक्रमण का मसला कोर्ट में जारी है न्यायालय में ये मसला चल रहा है और अतिक्रमण हटाना यह प्रशासन का काम है अमन वाले माहौल को कुछ लोग बिगाड़ने की कोशिश करते हैं या कर रहे हैं तो हम उनको ऐसा करने नहीं देंगे बल्कि हुकूमत के नजरों में लाकर जो ऐसे गलत काम करने वाले हैं उनको मुकम्मल सजा दी जाए जब तक तो उनको सजा नहीं होती इन हम अपनी ये तहरीक जारी रखेंगे और हमारी ये तहरीक ये सिर्फ कागजी रहेगी घोषणाबाजी की नहीं रहेगी जज्बात की नहीं रहेगी और इसमें किसी किस्म का कोई ऐसा मामला नहीं है इसका नाम ही मुख्य मोर्चा दिया गया है मुक का मतलब ये है कि बिल्कुल खामोश रहना है अपने जबान से कोई अल्फाज किसी को कोई निकालना नहीं है इस बात का सब ख्याल रखेंगे इन शाह हम मुसलमान होने का मुकम्मल सबूत दें बिल्कुल हमें ठेस पहुँची है उसका इजहार जरूर होना चाहिए तो इसलिए ये यही मौका नहीं आइंदा जब भी कोई ऐसा मसला पेश आएगा ऐसे मौाक़ पेश आएंगे तो इनशाला हम जरूर कदम उठाएंगे लेकिन एक गलती की वजह से हमारा भी समाज का भी कौम का मिलत का नुकसान है करेंगे सब इनशा तो अब जो है दो दो हजार की लाइन बनाएंगे पीछे लो भाई फोन पीछे लो हेलो चलो चलो येरा

कि हम सब लोग आके चलेंगे तो वो अपना निवेदन लेने के लिए बाहर आएंगे इसके लिए तालुके में से आए हुए तमाम मुस्लिम भाइयों को रिक्वेस्ट की जाती है हम बताना चाहते हैं कि उम्र का तालुका आजादी से लेके आज तक हमेशा शांततामय मार्ग से जो भी निवेदन देना है दिया है आजादी के हम बताना चाहते हैं कि उम्र का तालुका आजादी से लेकर आज तक हमेशा शांततामय मार्ग से जो भी निवेदन देना है दिया है आजादी के गंगा जमुनी तहजीब का इतिहास लेकर चलने वाले मुसलमान फिर ऐसा क्या हो गया कि उसी गजापुर के मस्जिद में आयोजन केलेलं आहे आणि या ठिकाणी साहेबांना या निमित्ताने निवेदन देणार देण्यात येत आहे आणि दोषीवर कारवाई करावी अशी विनंती या ठिकाणी आपल्या मुस्लिम समाजाच्या वतीनं या ठिकाणी आदरणीय पवार साहेबांना या ठिकाणी करण्यात येत आहे आपण सगळ्यांनी या ठिकाणी आलात या मोर्चेमध्ये सहभाग नोंदवलात यानंतर जसं की आपण या ठिकाणी मुस्लिम समाजावर होणाऱ्या अन्यायाविषयी विशालगडच्या पायद्याची असणाऱ्या गजाफ येथील जे झालेली घटना आहे जी दुर्दैवी घटना आहे त्याचा निषेध म्हणून आपण या ठिकाणी उपस्थित आहोत त्याबद्दल देखील सदस्य या ठिकाणी बोलण्यात आलेलेच आहे मला एक महत्वाचं सांगायचं आहे आपले उप अधिकारी जिल्हाधिकारी साहेब आपल्या माध्यमातून आम्हाला या ठिकाणी सांगायचं आहे की या घटनेनंतर व याच्या आधी देखील